पहली मुलाकात में ही तुमने मुझसे पैसे उधार मांगे। क्या ये ठीक है? तुम चिंता मत करो, मेरी मजदूरी मिल गई है, पैसे वापस कर दूंगा। कैसा है भाई? दोस्त, तुम्हारा तरीका सच में काम करता है, यकीनन। इस मुलाकात में बस एक ही तरीका है, उससे पैसे उधार मांगो। लेकिन मैंने ली आंटी से सुना इस लड़की की स्थिति अच्छी है, तुम क्यों नहीं? क्या मेरे पिताजी की कंपनी दिवालिया नहीं हो गई? मैं मदद करना चाहता हूँ, फिलहाल व्यक्तिगत मुद्दों पर विचार नहीं करना चाहता। समस्या पापा की कंपनी दिवालिया हो गई, तुम्हारी कंपनी अभी अभी सूचीबद्ध हुई है ना, और